हेलो दोस्तों, आटा टेक्निकल चैनल में आप सभी लोगों का स्वागत है। दोस्तों, आज हम देखेंगे जियो 220 का जो मॉडल है उसका IMEI कैसे रिपेयर करें। दोस्तों, ये हमारा हाथ में एक मोबाइल है जियो का 220 का। इसमें स्टार है 06 डायल करने से IMEI 0 दिखा रहा है।